अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देसी टीवी यूएसए के साथ मैं हूं किरण खान। नजर डालते हैं आज की खुसूसी रिपोर्ट की जानिब। दियार गैर में रहते हुए पाकिस्तानी अमेरिकन शहरी अपने बच्चों की शादी धूमधाम से तो करते हैं, मगर बैंड बाजा और आतिशबाजी से गुरेज ही करते हैं और बड़े होटलों में अपने तमाम करीबी मरासम से ताल्लुक़ रखने वाली कम्युनिटी को मदऊ करके ये बात साबित कर देते हैं कि कम्युनिटी मेंबर्स उनके लिए किसी करीबी रिश्तेदारों से किसी सूरत में कम नहीं है। मजीद बता रहे हैं वाशिंगटन से फजले हालिक अपनी इस रिपोर्ट में। दियार गैर में रहते हुए पाकिस्तानी अमेरिकन शहरी अपने बच्चों की शादी धूमधाम से करते हैं, मगर बैंड बाजा और आतिशबाजी से गुरेज करते हुए बड़े होटलों में अपने तमाम करीबी मुरासम से ताल्लुक़ रखने वाली कम्युनिटी को मदऊ करके ये बात साबित कर देते हैं कि कम्युनिटी मेंबर्स उनके लिए करीबी रिश्तेदारों से कम नहीं होते। गुज़श्ता रोज़ रियासत मेरीलैंड से ताल्लुक़ रखने वाले नईम भट्ट और सारा भट्ट ने अपने बेटे की शादी की रस्मात शेरटन होटल में मुनक़्क़द करवाई, जिसमें 200 से ज़ायद पाकिस्तानी अमेरिकन ने शिरकत करके रौनकें बहाल कर दी और मिनी पाकिस्तान का समा बर्पा कर दिया। दूल्हा दुल्हन शादी हॉल में डांस के साथ एंटर हुए और हॉल में मौजूद हाज़रीन पुरजोश हो गए। ईशा, सारा भट्ट, नईम भट्ट और डेमोक्रेटिक लीडर आयशा खान ने खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि शादी एक बंधन है जिसे बेहतरीन तरीके से निभाना चाहिए। आपका आइडिया बिल्कुल दुरुस्त है। ये आयशा खान है जो कि इस कम्युनिटी को लीड कर रही है और आज वेडिंग सेरेमनी में बैठी है, जो हमें बताएंगी कि आज की जो वेडिंग सेरेमनी है उन्होंने कैसे एंजॉय किया। जी थैंक यू सो मच फजल, एज ऑलवेज। आज हम लोग यहाँ पे शादी की तकलीफ में आए हुए हैं। नईम भट्ट साहब जो कि कम्युनिटी में बड़े एक्टिव हैं और हर चीज़ में बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। उनके साहबजादे हैं, शाहिद, उनकी शादी है, तो हम सब लोग कम्युनिटी के जितने लोग हैं वो शामिल हैं खुशी में, उनकी खुशियों में। और मैं अपने तहे दिल से सायरा, नईम और नईम भट्ट दोनों को मुबारकबाद देती हूँ उनके बेटे के साहबजादे की शादी की तकलीफ में, और मैं अल्लाह उनको और भी खुशियाँ दे और सबको इसी तरह से खुशियों में मिलाता रखे। Everyone here today that they came to my brother's wedding, and I'm so happy that everyone's enjoying themselves here at the wedding. It's such a fun environment. Everyone's having so much fun, taking their photos, enjoying the music, enjoying the food. We have a mix of two cultures, Peruvian and Pakistani, so it's a really great environment and a great mix of two cultures here today. आज मेरी बेटी की शादी है, मेरे लिए बहुत खुशी का मुकाम है और मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ उन तमाम कम्युनिटी मेंबर्स का जिन्होंने मेरी खुशी में शामिल हुए और इस खुशी को चार चांद लगाए। आज मेरे बेटे का वलीमा है और जिस तरह हमारी कम्युनिटी ने मुझे प्यार दिखाया और मेरे इस प्रोग्राम में शामिल हुए हैं, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ उनका। साथ साथ सिक्योरिटी गार्ड और बाल्टीमोर से, कनाडा से और वर्जीनिया से जो लोग तस्वीर लाए, मैं सबका दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ और इन्होंने जो मुझे इतना प्यार दिखाया, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ उनका और इनकी वेलकम करता हूँ उनको अपनी फैमिली की तरफ। दुल्हा दुल्हन भी अपने ख्यालात का इजहार किए बगैर ना रह सके। I'm excited, performances, it was a little stressful, a lot of things going into this, but we're just trying to enjoy it and have a great time. So now, for the rest of the evening, let's enjoy it in our lives. Would you like to say something about this, the community of the Pakistan, like how you feel excited? It's culturally very rich. It's always fun to incorporate everything, having two strong cultures come together, and also it's kind of the having all the support and all the connection. खाना ग्रामी की ख्वातत तवाज़े लजीज और चटपटे खानों से की गई। He's ready.
अफजल खालिक, चैनल 5, वाशिंगटन। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए देसी टीवी यूएसए और हमारा सिस्टर टीवी चैनल DTVNN, जहां पर आपको करंट अफेयर्स के हवाले से बहुत सारे प्रोग्राम्स देखने को मिलेंगे। तो बिल्कुल विजिट करना ना भूलिएगा और हमें रखिएगा अपनी दुआ में याद। इसी के साथ दीजिएगा इजाजत। अल्लाह हाफिज। Helping Hand USA is a community that is guided by gratitude. A community that sees blessings beyond just tables. It's Muslims for humanity. Let's make this Ramadan a testament to the gratitude we all share. Join us to provide orphan support, healthcare, education and training, shelter, and much more. Give your zakat today at hhrd.org/Ramadan.